Okay, let us begin with today's lecture. Now, first, I want you all to come to this question. Article writing mein practical exercise ka jo first question hai. Okay, question kya hai? Read the following article and provide a suitable title. ठीक है, so quickly read this entire article and जो आपको title लगता है put it in the chat box and then we'll discuss. ठीक है, I'm waiting for 5 minutes. Quickly read this para and suggest a suitable title to this. This question can come for 1 mark. ठीक है, सिर्फ आपको ये paragraph पढ़ना है और एक suitable title provide करना है, nothing else. ठीक है, so quickly read the paragraph, I'll be waiting. आपको इजी लिखना है, सो यू कैन जस्ट राइट डाउन, लिखो यहीं पर लिख लो रादर देन राइटिंग इन द नोटबुक. लिखो मेजर प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय रियल एस्टेट ब्रोकर्स, दिस इज द टाइटल व्हिच यू कैन प्रोवाइड टू दिस आर्टिकल. मेजर प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय रियल एस्टेट ब्रोकर्स, यहां पर ब्रोकर के बारे में बताया गया है एंड दे हैव स्पोकन अबाउट द वेरियस चार्जेस एंड ऑल. ठीक है, सो क्या लिखा है? मेजर प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय रियल एस्टेट ब्रोकर्स, ये एक टाइटल है. दूसरा टाइटल भी दे सकते हो, ये भी लिखो ऑब्लिक करके राइट डाउन, और रियल एस्टेट ब्रोकर्स हिट बाय हाई एजेंसी फीस. रियल एस्टेट ब्रोकर्स हिट बाय हाई एजेंसी फीस, ये टाइटल भी दे सकते हो. ठीक है, सो विच आर द टू टाइटल्स? एक हमने बोला है मेजर प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय रियल एस्टेट ब्रोकर्स, सिंपल है ये, और दूसरा ये दे सकते हो रियल एस्टेट ब्रोकर्स हिट बाय हाई एजेंसी फीस. ठीक है, दिस कैन कम इन द पेपर फॉर 1 mark. ठीक है, 1 mark से ज्यादा नहीं आएगा ये, सिर्फ आपको टाइटल प्रोवाइड करना है. ठीक है, अब ये वाला लिखो आर्टिकल. आई टोल्ड यू दैट आई डिक्टेट टुडे. अनएम्प्लॉयमेंट एन ऑब्स्टिकल इन द कंट्रीज इकोनॉमिक ग्रोथ. नोटबुक में टाइटल हेडिंग दे दो. गिव द हेडिंग क्विकली. Unemployment an obstacle in the country's economic growth. फटाफट से नोटबुक में टाइटल लिखो क्विकली. अनएम्प्लॉयमेंट एन ऑब्स्टिकल इन द कंट्रीज इकोनॉमिक ग्रोथ. ठीक है, उसके बाद क्या लिखोगे नेक्स्ट लाइन पर, एक्सट्रीम राइट हैंड साइड पर? बाय, करेक्ट. ये जो देखो हमने लिखा था कल, ये राइट डाउन दिस बाय एंड राइट अ नेम. बाय एंड देन राइट अ नेम. ठीक है, नाउ लीव अ लाइन एंड राइट डाउन, स्टार्ट राइटिंग. अनएम्प्लॉयमेंट एंड ऑब्स्टिकल इन द कंट्रीज इकोनॉमिक ग्रोथ, ये टाइटल है. उसके नेक्स्ट लाइन पर एक्सट्रीम राइट हैंड साइड पर यू हैव रिटन बाय एंड यू हैव रिटन अ नेम. Then leave a line and write down. Start writing from extreme left. Unemployment is one of the key factor that talks about the economic health of a country. That talks about the economic health of a country. Full stop. Continue karo. The high alarming rates of unemployment in India are indicating weak economic growth. Full stop.
I'll repeat the two sentences again. Unemployment is one of the key factor that talks about the economic health of a country. Full stop. The high alarming rates of unemployment in India are indicating weak economic growth. Full stop. Continue karo. Unemployment leads to lower productivity. Unemployment leads to lower productivity, which results into less consumption, which results into less consumption and a stay on economic activities. And stay on economic activities. ठीक है? I'll repeat this line again. Unemployment leads to lower productivity, which results into less consumption and brings a stay on economic activities. ठीक है? And brings a stay on economic activities. Full stop. अब next para से लिखो. Due to the hit of pandemic, many people have lost their jobs. Many people have lost their jobs. Comma. which causes adverse effects on social life of a country as a whole. ठीक है? Now again, next para लिखो. Okay, now next para start writing. If we look further, the total amount of unemployed people also include voluntarily unemployed and technologically unemployed people. Full stop. Full stop के बाद देखो. Educated unemployed people should seek assistance from government to set up manufacturing units so that even
द लोकल्स कैन गेट जॉब्स सो दैट इवन द लोकल्स कैन गेट अ जॉब एंड ऑल्सो दे कैन एंड ऑल्सो दे कैन इम्प्रूव देयर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग एंड ऑल्सो दे कैन इम्प्रूव देयर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. So that they can also improve their standard of living. Now next para likho. Government should encourage entrepreneurs as they create job opportunities. Government should encourage entrepreneurs as they create job opportunities. Full stop. In India, inko cut karo, just write India is a labor intensive country. India is a labor intensive country. which focuses more on labor force rather than machine work. Theek hai, India is a labor intensive country which focuses more on labor force rather than machine work. Theek hai, full stop. Now write down the last paragraph. As government alone cannot make things happen, we as citizens should also give efforts to generate employment. ठीक है. As government alone cannot make things happen, we as citizens should also give efforts to generate employment. Full stop. Now last line likho. It is high time that Indian economy needs to be healed. ठीक है. सो दिस इज डन. अच्छा, कल मैंने आपको होमवर्क दिया था प्रेसी राइटिंग का. ये वाला होमवर्क था, पढ़ा है, लिखा है? नहीं. वेरी गुड, यही एक्सपेक्टेड था आपसे. चलो, आई डिक्टेट, राइट डाउन. आई एम डिक्टेटिंग आयुषाज आंसर ओनली. लिखो क्या लिखना था इसमें. राइट अ प्रेसी ऑफ द फॉलोइंग, रिड्यूसिंग इट टू अबाउट 1/3 ऑफ इट्स लेंथ एंड गिव सूटेबल टाइटल. ठीक है, तो टाइटल भी देना है और इस पैराग्राफ को शॉर्टन भी करना है. ठीक है. अच्छा, पहले ही पैराग्राफ पढ़ लो, आई एम श्योर आपने पढ़ा नहीं होगा. सो रीड इट. सो गिव अ टाइटल टू दिस पैराग्राफ. पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, ए स्ट्रैटेजी टू ओवरकम लॉसेस. ठीक है. पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, ए स्ट्रैटेजी टू ओवरकम लॉसेस. ठीक है. नाउ क्विकली राइट डाउन, लीव अ लाइन एंड नेक्स्ट पैराग्राफ से, नेक्स्ट लाइन से लिखना स्टार्ट कर लो. पार्टिसिपेटिव
ओके लिखो, मिस्टर सोनी वॉज अपॉइंटेड एज द मैनेजिंग डायरेक्टर. मिस्टर सोनी वॉज अपॉइंटेड एज द मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ ए एज ए मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ ए सीवियर लॉस मेकिंग कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी. ऑफ ए सीवियर लॉस मेकिंग कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी. ऑफ ए सीवियर लॉस मेकिंग कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फुल स्टॉप. लिखा है इतना, एक सेकेंड. मिस्टर सोनी वॉज अपॉइंटेड एज द मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ अ सीवियर लॉस मेकिंग कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी. ही हैड बीन इंटरेस्टेड विथ ही हैड बीन ही हैड बीन इंटरेस्टेड विथ ही हैड बीन इंटरेस्टेड विथ इट्स रेजुविनेशन. ही हैड बीन इंटरेस्टेड विथ रेजुविनेशन ही हैड बीन इंटरेस्टेड विथ इट्स रेजुविनेशन ऑफ कोऑपरेशन. रेजुविनेशन ऑफ कोऑपरेशन अमंग इंप्लॉयज ही हैड बीन इंटरेस्टेड विथ इट्स रेजुविनेशन ऑफ कोऑपरेशन अमंग इंप्लॉयज टू अचीव स्टैंडर्ड आउटपुट्स. टू अचीव स्टैंडर्ड आउटपुट्स फुल स्टॉप. मिस्टर सोनी प्रीवियसली वर्कड एज ए मिस्टर सोनी प्रीवियसली वर्कड एज ए डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर. मिस्टर सोनी प्रीवियसली वर्कड एज ए डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर इन ए सिमिलर कंपनी. इन ए सिमिलर कंपनी कॉमा वेर ही वॉज कमांडेड फॉर Where he was commanded for bringing about, where he was commanded for bringing about an integration between, for bringing about an integration between the needs of employees and between the needs of employees. And of production. Ye first paragraph hai, I'll repeat it again. Mr. Soni was appointed as the managing director of a severe loss-making car manufacturing company. He had been entrusted with its rejuvenation of cooperation among employees to achieve standard outputs. Full stop. Mr. Soni previously worked as a deputy managing director in a similar company, comma, where he was commanded for bringing about an integration between the needs of employees and of production. Next paragraph, likho. Mr. Soni continued these policies in the new company. In the new company. And bought major changes for its revival. And bought major changes for its revival. And bought major changes for its revival. Such as decentralized organization,
सच एज डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन, सच एज डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन कॉमा एम्पावरमेंट ऑफ जूनियर मैनेजर्स, एम्पावरमेंट ऑफ जूनियर मैनेजर्स कॉमा हायर स्पेंडिंग ऑन एम्प्लॉयज वेलफेयर, हायर स्पेंडिंग ऑन एम्प्लॉयज वेलफेयर कॉमा कटिंग कॉस्ट्स एंड वेस्टफुल एक्सपेंडिचर, कटिंग कॉस्ट्स एंड वेस्टफुल एक्सपेंडिचर. दिस इज द सेकेंड पैरा. आई रिपीट इट अगेन. मिस्टर सोनी कंटिन्यूड these policies in the new company and brought major changes for its revival, such as decentralized organization, comma, empowerment of junior managers, comma, higher spending on employees' welfare, comma, cutting costs and wasteful expenditure. ठीक है, last para लिखो आप. लास्ट पैराग्राफ में लिखो, ए कपल ऑफ एम्प्लॉयज वर ऑफ द व्यू दैट दीज चेंजेस, अ कपल ऑफ एम्प्लॉयज वर ऑफ द व्यू दैट these changes were ineffective in the long run. Full stop. A couple of employees were of the view that these changes were ineffective in the long run. Full stop. But the majority disagreed and are willing to try. But the majority disagreed and are willing to try to achieve the objectives. ठीक है, डन. अब इसके ऊपर वाला जो पैराग्राफ है इसको होमवर्क के लिए ले लो. मार्क दिस फॉर होमवर्क. रोज एक ट्राई करोगे सो यू विल अंडरस्टैंड इट अ लिटिल बेटर. सेम इसमें भी है, राइट अ प्रेसी ऑफ द फॉलोइंग पैसेज रिडक्शन to one third of its length and add a suitable title. ये homework के लिए करना है, ठीक है? Okay. Now we are done with the homework part. Yes, come to chapter number 11. Okay. क्या टॉपिक है? राइटिंग फॉर्मल मेल्स. ठीक है, मेल्स लिखे हैं सबने यहां पर. यू हैव एवर ड्राफ्टेड अ मेल? करेक्ट, बस वही करना है. थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है, लेट अस क्विकली रीड इट. ओके, अगेन आई डोंट थिंक इसमें कोई भी थ्योरी क्वेश्चन है, सिर्फ रीड करना है एकदम. ओके, द इंटरनेट हैज मेड इंस्टेंट कम्युनिकेशन अ पार्ट ऑफ एवरीडे लाइफ. राइटिंग एंड पोस्टिंग लेटर इज नो लॉन्गर अ वायबल ऑप्शन. द मोस्ट कॉमन एंड प्रिफर्ड मेथड ऑफ इनफॉर्मल एंड फॉर्मल कम्युनिकेशन इन द मॉडर्न वर्ल्ड इज एन ईमेल. ठीक है, an email can be used as an inter office or internal written communication tool. theek hai, next dekho yahan par
मेल्स को इन्होंने तीन तरह से क्लासिफाई किया है, वन इज इनफॉर्मल मेल, वन इज सेमी फॉर्मल एंड वन इज फॉर्मल. ठीक है, पढ़ने तीनों हैं पर आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन सिर्फ फॉर्मल मेल पर आएंगे, जो थर्ड वाला मेल है ना सिर्फ उस पर आएंगे. ठीक है, लेट अस रीड जनरली क्या लिखा हुआ है. फर्स्ट कम टू इनफॉर्मल मेल, दे आर सेंट टू फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, देयर आर नो रूल्स टू बी फॉलोड, यू कैन यूज अ कैजुअल लैंग्वेज, स्लोगन्स, एब्रीवेशन एक्सेट्रा कैन बी यूज, देन देर इज नो पर्टिकुलर स्टाइल ऑफ राइटिंग, हाउएवर द पर्पस ऑफ द मेल एंड द मैसेज शुड बी क्लियर टू द रिसिपिएंट. ठीक है, तो इनफॉर्मल मेल मतलब क्या, जो हम फ्रेंड्स को भेजते हैं, फैमिली को भेजते हैं, तो कोई ऑर्डर फॉलो करना रिक्वायर्ड नहीं होता है, पर सिर्फ जो मैसेज भेज रहे हो वो अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, दैट इज द ओनली एक्सपेक्टेड थिंग आउट ऑफ अ इनफॉर्मल मेल. नेक्स्ट कम टू सेमी फॉर्मल, दीज आर एड्रेस टू कलीग्स फंक्शनिंग विद इन अ टीम एंड एट द सेम सीनियोरिटी लेवल. दिस इज इंपॉर्टेंट. आप सेमी फॉर्मल किसको भेजते हो, जो आपके लेवल पर काम कर रहे हैं. ठीक है, सो विच इज वर्किंग एट द सेम सीनियर लेवल. द ईमेल कैन बी ब्रीफ एंड द लैंग्वेज कैन बी कैजुअल एंड फ्रेंडली, बट मेंटेनिंग अ डिकोरम इज एसेंशियल एंड द पर्पस ऑफ द मेल मैसेज शुड बी क्लियर. तो बस इसमें भी वही चीज है कि ये सेमी फॉर्मल में भी आप कैजुअल टोन फॉलो कर सकते हो, बस एक डिसेंसी लेवल फॉलो होनी चाहिए, विच मीन्स दैट द डिकोरम शुड बी फॉलोड. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ये है, फॉर्मल मेल दे आर एड्रेस टू पीपल विच इज विद इन एंड आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन, therefore style language should be formal, purpose should be clear, content should be lucid, lucid matlab easy, and follow all etiquettes of formal communication. matlab formal mail mein aapko pura jo format hai us tarah se likhna padega, jo format hai that we are going to see. theek hai, ab yahan par humne teen mails padhe, informal, semi formal and formal. ab teenon ke ek ek example diya hua hai. See, this is the format which you have to learn. ये पूरा format है, यहाँ तक आपको ये पूरा learn करना पड़ेगा. From to CC, BCC, subject, salutation, फिर जो introduction main body है, and then the closing paragraph. फिर अगर आपने कोई documents attach किए हैं तो वो attach करने पड़ेंगे and signature line. ठीक है, या regards वगैरह हम सब जो लिखते हैं that part. ठीक है, ये हम जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपको और समझ जाएगा. राइट, हाउ टू राइट एन इफेक्टिव, इसको भी होमवर्क के लिए मार्क कर लो. ये कोई थ्योरी क्वेश्चन नहीं है, सिंपल प्लेन रीडिंग है. ठीक है, सो नो नीड टू लर्न दिस पार्ट. अच्छा, अब ये आता है थ्योरी वाला एक क्वेश्चन. ओके, देर आर टू टॉपिक्स इन दिस. ईमेल्स आर इफेक्टिव मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन व्हेन, और दूसरा टॉपिक है emails are inappropriate means of communication when. ठीक है, ये दोनों आ सकते हैं एक ही क्वेश्चन में फॉर 4 marks. तो आपको पूछेंगे emails are effective means of communication when and when not, when are they inappropriate and when are they effective. ठीक है, तो ये वर्ड इफेक्टिव को और inappropriate को मार्क कर लो कि इफेक्टिव कब होते हैं मेल और inappropriate कब होते हैं. ठीक है, ये दोनों कंबाइंड क्वेश्चन आ सकता है फॉर 4 marks. तो आपको एज इट इज यहाँ पर जो 3-4 पॉइंट्स दिए हैं वो एज इट इज लिखने हैं. लेट अस क्विकली रीड दैट, व्हेन आर दे इफेक्टिव. ओके, कब इफेक्टिव होंगे, व्हेन यू नीड टू सेंड इंफॉर्मेशन टू अ लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल. राइट, तो आप एक साथ एक ही मेल को 10 लोगों को भेज सकते हो, एक ही मैसेज को. नेक्स्ट, व्हेन यू विश टू सेंड समवन एन इलेक्ट्रॉनिक फाइल विच इज बल्की और विच हैज डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, तो तब ईमेल काम आता है. थर्ड पॉइंट देखो, इट ऑल्सो मेक्स इट ईजियर to contact people which are not approachable due to distances or due to busy schedules or different time zones. ये तीनों reasons को mark करो कि कब होते हैं emails effective, जब वो इंसान बहुत दूर रहता है, उनके schedules busy हैं and they are working in a different time zone. ठीक है, fourth point, you require a daily communication, and fifth, यू नीड अ रिटन रिकॉर्ड ऑफ द कम्युनिकेशन कि भाई मैंने तुमको कम्युनिकेशन किया था, मैंने आपको मेल भेजा था, सो आई हैव अ प्रूफ टू इट. सो दीज आर द 5 points व्हाई ईमेल बिकम्स इफेक्टिव. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक देखो, व्हेन इट इज इनअप्रोप्रिएट. ठीक है, फर्स्ट इसमें देखो, इफ द इशू इज कॉम्प्लिकेटेड एंड इन्वॉल्व्स लेंथी रिपीटेड डिस्कशंस, है ना, जहां पर, तो उसके लिए कौन सा काम आएगा, कम्युनिकेशन या फोन कॉल. राइट,
बहुत कुछ आपको बात करनी है, बहुत कुछ डिस्कशन है, सो ईमेल इज नॉट अ इफेक्टिव मोड ऑफ कम्युनिकेशन. सो क्या लिखा है, इट इज बेटर टू अरेंज अ मीटिंग विथ द कंसर्न्ड पार्टी. ठीक है, तो उस केस में ईमेल अप्रोप्रिएट नहीं होगा. सेकेंड रीजन देखो, वेर द इंफॉर्मेशन इज कॉन्फिडेंशियल एंड सेंसिटिव इन नेचर, अंडरलाइन कर लो इसको, तो हो सकता है कि कुछ लीक हो जाए, तो इट्स बेटर है दैट यू डू नॉट सेंड अ ईमेल. Your mail can be forwarded to others without your knowledge. All your communication is stored in the server even after you have deleted it. This can be accessed and misused by anyone. And the third reason is, do not write a mail when you are emotional, distressed, upset, overjoyed, excited about something. You may use words which can alter the tone and this can be misunderstood by the recipient. Besides, do not write anything in a mail which you cannot say a person in face-to-face conversation. Okay? So when you are not of sound mind, well, when you are drowned by emotions, so it is better that you do not draft a mail, because then you will tend to use such words which you actually do not mean to say. Okay? Dono points padh lo fatafat se. Done. Now next topic देखो क्या लिखा हुआ है. Following are some examples of informal, semi-formal and formal mails. ठीक है, तो अभी हमने तीन टाइप के मेल देखे हैं. ठीक है, तीनों के एक एक एग्जाम्पल दिया है, पर आपको एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ फॉर्मल मेल ही बोलेंगे ड्राफ्ट करने के लिए. ठीक है, तो तीनों पढ़ लेते हैं. देखो फर्स्ट कौन सा है, इनफॉर्मल मेल है, तो पर फॉर्मेट वही फॉलो करना है तीनों में. तो क्या आएगा, टू CCBCC. सब्जेक्ट क्या लिखा है इन्होंने, कॉन्ग्रेचुलेशंस. ठीक है, एंड विद एक्सप्लेनेशन मार्क्स. तो ये चलेगा क्या इनफॉर्मल मेल में, द आंसर इज येस. ठीक है, आपको कुछ पैटर्न फॉलो नहीं करना होता है. देखो क्या लिखा है, हाय अमित, वी जस्ट गॉट द सुपर न्यूज ऑफ योर प्रमोशन. आई एम सो एक्साइटेड एंड थ्रिल्ड. अ बिग पार्टी इज ड्यू फ्रॉम यू एंड ऑफकोर्स गिफ्ट फॉर योर लविंग सिस. मॉम एंड डैड टू आर ओवरजॉयड. दे आर वेरी प्राउड ऑफ देयर हार्ड वर्किंग सन. दे सेंट यू देयर लव एंड ब्लेसिंग्स. We are all looking forward to you, to your visit home, so that we can have a grand celebration party. Yours affectionately and Jyoti. ठीक है, one thing, everything is to be written on the left hand side. आपको कुछ भी यहाँ पर right hand side पर कुछ भी नहीं लिखना है. ठीक है, yours affectionately, फिर वो जो नीचे उसने नाम लिखा है, to BCC subject matter, everything you have to follow on a left side वाला column. ठीक है, ये क्या है, दिस इज एन इनफॉर्मल मेल वेयर अ सिस्टर इज राइटिंग टू हर ब्रदर. नेक्स्ट देखो, ये है फॉर्मल मेल, सॉरी सेमी फॉर्मल. ये कौन लिखता है, सेम लेवल वाले लोग. ठीक है, तो देखो, टू अमित सूरी CCBCC सब्जेक्ट, कॉन्ग्रेचुलेशन ऑन योर प्रमोशन. अब ये थोड़ा फॉर्मल की तरफ चले जा रहा है. हाय अमित, आई जस्ट गॉट टू नो ऑफ योर प्रमोशन टू द पोस्ट ऑफ सीनियर मैनेजर. प्लीज एक्सेप्ट माई हार्टिएस्ट कॉन्ग्रेचुलेशन. Your hard work and dedication have been rewarded. You surely deserve the recognition and the responsibility of the position. All team members are elated that you have been selected from our team. We are surely looking forward to a party from you at your earliest convenience. Regards, Sumit Chaudhary. Aur kaun hai ye? Team member. Theek hai? Toh ye kaun sa mail ban jayega phir? Semi-formal. Ab next aata hai formal, jo aapko exam mein aayega. Theek hai? Subject teenon ka same hi hai. Now see who's writing this. To Amit Suri, CCBCC subject, promotion to the post of senior manager. अब देखो ये कौन लिख रहा है इसको, general manager लिख रहा है. नीचे अगर देखते हो प्रतीक चोपड़ा, उसके नीचे कौन लिखा है, general manager. ठीक है, so this mail is written by the general manager to the person who has got promotion. ठीक है, so this is a formal mail. क्या लिखा है, I am pleased to appraise you of your promotion to the post of senior manager in the production department.
यू हैव बीन विथ हिंडाल्को इंडस्ट्रीज फॉर द पास्ट 7 years एंड हैव प्रूव्ड योर वर्थ टाइम एंड अगेन योर डेडिकेशन हार्ड वर्क एंड विलिंगनेस टू टेक ऑन न्यू इनिशिएटिव्स हैज बीन रिकॉग्नाइज्ड यू हैव इम्प्लीमेंटेड प्रोसीजर्स विच हैव इम्प्रूव्ड एफिशिएंसी इन योर डिपार्टमेंट प्लीज एक्सेप्ट माई कॉन्ग्रेचुलेशन ऑन योर प्रमोशन रिगार्ड्स प्रतीक चोपड़ा जनरल मैनेजर हिंडाल्को इंडस्ट्रीज ठीक है एवरीथिंग इज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ये वाला मेल किसने लिखा है जनरल मैनेजर हैज रिटन टू दैट एम्प्लॉय विच हैज बीन प्रमोटेड ठीक है दिस इज अ प्रॉपर फॉर्मल मेल रिगार्ड्स आएगा जो लिख रहा है उसका नाम आएगा फिर उसका पोजिशन आएगा एंड देन द इंडस्ट्री और द कंपनी नेम ठीक है दिस इज द वे यू एंड योर मेल अब देखो यहां पर नाउ डू वन थिंग ये जो वर्जन 1 है और वर्जन 2 है ये दोनों को क्विकली पढ़ो एंड देन वी विल सी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू वर्जन्स चलो दिस इज द लास्ट थिंग फॉर टुडे क्विकली रीड दीज टू वर्जन्स एंड टेल मी व्हाट डिफरेंस देयर इज क्या डिफरेंस है दोनों में बताओ फॉर्मेट ठीक से फॉलो नहीं किया है कौन से वर्जन में फर्स्ट वर्जन में द फॉर्मेट इज नॉट बीन फॉलोड ठीक है और कुछ जो मिसिंग है वर्जन 1 में हाँ सब्जेक्ट इज इम्प्रॉपर करेक्ट सो सब्जेक्ट लैक ऑफ क्लैरिटी करेक्ट सब्जेक्ट मैटर नहीं लिखा है ढंग से then there is lack of clarity in the entire content then don't you think there is jumping of ideas in the first version हाँ continuous flow नहीं है सब कुछ एक साथ डाल दिया है जो जो information है whereas in version 2 they have followed a proper format right he start होता है tomorrow there is a 3 p.m. staff meeting ये सब आपको carry करना है फिर अगर this Ridhima is not at a reception please email them to her Then see you tomorrow and the thanks and regards then the person who has written it or fir uska position correct so version 2 mein there is a proper format ab dekho niche comments padho first mail is confusing correct poorly structured and worded it is not addressed to everyone subject is vague time and place is not mentioned it is a single paragraph with too much information The reader has to read the mail very carefully to understand the message, right? This is version 1 ke comments. Version 2 dekho, politely addressed, states subject matter clearly, time and place is mentioned, then list of materials are in bulleted points and make a separate paragraph for submitting assignments to Mrs. Ridhima, to Miss Ridhima, theek hai? Acha, वैसे ऐसा question आता नहीं है, but then they might ask you, अगर आपका पेपर सिंपल निकला तो ये आपको दो वर्जन्स दे देंगे और आपको पूछेंगे कि इस पे कमेंट्स पास करो ठीक है तो बस आपको ऐसे कमेंट्स देने हैं इन 4 to 5 पॉइंट्स जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कमेंट्स ऑन द 2 मेल बट ये आया नहीं है इन द रीसेंट ट्रेंड एंड दिस हैज अ लेस प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन ये चैप्टर में से कैसा आएगा देखो यू आर मिस्टर प्रदीप कुमार जनरल मैनेजर सुरभि फर्निशिंग्स दो आपको किधर जा रहे हो मेरा हो गया हाँ आपको नंबर पता है क्या 2566 यू आर मिस्टर प्रदीप कुमार जनरल मैनेजर सुरभि फर्निशिंग्स You provide furniture and other furnishings to large businesses. आप कौन हो? आप furniture provide करते हो, ठीक है? Write a mail to Mr. Naveen Bansal, who owns a chain of restaurants offering your latest range of products. बताओ ये mail में करना क्या है? At a discounted price in about 150 to 200 words. Tell me what you're supposed to do in this mail. पढ़ो वापस question. Read the question. So Naveen Bansal is the owner of restaurants. ठीक है? आप कौन हो? प्रदीप कुमार. तो आप प्रदीप कुमार is writing the mail. Correct? और लिख क्या रहा है वो mail में? He is offering latest range of furnitures. Furniture, sorry. ठीक है? तो
आप बेसिकली वो मेल में क्या लिखोगे, दैट वी आर डीलिंग विथ सो एंड सो फर्नीचर, ठीक है, उसका मार्केट प्राइस इतना है, पर अगर आप खरीदते हो तो डिस्काउंटेड प्राइस इतना होगा, करेक्ट। चलो एक काम करो, अभी सर को आने में आई थिंक और है 10-15 मिनट, ये क्वेश्चन कॉपी करो नोटबुक में एंड आई डिक्टेट द आंसर। Write down this much, then I'll dictate the introduction and the main body. 2 CC BCC subject, dear Naveen, comma. क्या? नहीं, nothing. You just have to mention, बस उसके अंदर कुछ नहीं लिखना है। डियर नवीन कॉमा, नाउ स्टार्ट राइटिंग फ्रॉम द नेक्स्ट लाइन एक्सट्रीम लेफ्ट हैंड साइड पर ही, ठीक है। राइट डाउन, आई एम राइटिंग, आई एम राइटिंग टू लेट यू नो, आई एम राइटिंग टू लेट यू नो अबाउट आवर लेटेस्ट रेंज, आई एम राइटिंग टू लेट यू नो अबाउट आर लेटेस्ट रेंज ऑफ फर्नीचर्स, अबाउट आर लेटेस्ट रेंज ऑफ फर्नीचर प्रोडक्ट्स, ऑफ आर लेटेस्ट रेंज ऑफ फर्नीचर प्रोडक्ट्स एट सुरभि फर्निशिंग्स, एट सुरभि फर्निशिंग्स, फुल स्टॉप। आई रिपीट द लाइन अगेन, आई एम राइटिंग टू लेट यू नो अबाउट आर लेटेस्ट रेंज ऑफ फर्नीचर प्रोडक्ट्स एट सुरभि फर्निशिंग्स, ठीक है, फुल स्टॉप। लीव अ लाइन, राइट डाउन, लीव अ लाइन अगेन एक्सट्रीम लेफ्ट से ही लिखना। करंटली वी आर प्रोवाइडिंग, करंटली वी आर प्रोवाइडिंग आर लेटेस्ट रेंज, करंटली वी आर प्रोवाइडिंग आर लेटेस्ट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स, लेटेस्ट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स एट ए डिस्काउंटेड प्राइस, एट ए डिस्काउंटेड प्राइस। तो क्या सेंटेंस लेके आए, करंटली वी आर प्रोवाइडिंग आर लेटेस्ट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स एट ए डिस्काउंटेड प्राइस, फुल स्टॉप। ए फ्यू ऑफ देम, ए few of them are listed below, a few of them are listed below। अब आपको एक टेबल बनानी है, टेबल में 3 कॉलम्स होंगे, प्रोडक्ट नेम, MRP और डिस्काउंटेड प्राइस। मैं पूरा टेबल बना रही हूं, फिर आप कॉपी करना। तो प्रोडक्ट नेम फर्स्ट है व्हाइट मार्बल, व्हाइट मार्बल कॉफी टेबल, इसका MRP है 20,000, आप पूरा 20,000 लिखो हाँ, और डिस्काउंटेड प्राइस है 15,500। नेक्स्ट है वुडन टेबल विथ टू चेयर्स, विथ टू चेयर्स, इसका प्राइस है 15,000 और डिस्काउंटेड प्राइस है 9,000। थर्ड प्रोडक्ट है ब्लैक ग्लास टेबल, ब्लैक ग्लास टेबल, अगेन विथ 4 चेयर्स, इसका प्राइस है 55,000 और डिस्काउंटेड प्राइस है, राइट डाउन, 39,000।
इतना टेबल बना लो सिर्फ। डन मेकिंग। फर्स्ट प्रोडक्ट क्या है? व्हाइट मार्बल कॉफी टेबल, देन वुडन टेबल विथ टू चेयर्स एंड देन ब्लैक ग्लास टेबल विथ फोर चेयर्स। ठीक है, अब ये टेबल के इमीजिएटली नेक्स्ट लाइन पर लिखो एक्सट्रीम लेफ्ट पे, एंड ए लार्ज रेंज ऑफ अदर प्रोडक्ट्स एज वेल, एंड ए लार्ज रेंज, एंड ए लार्ज रेंज, एंड ए लार्ज रेंज ऑफ अदर प्रोडक्ट्स एज वेल। एंड ए लार्ज रेंज ऑफ अदर प्रोडक्ट्स एज वेल, फुल स्टॉप। आई हैव अटैच्ड वन कैटलॉग फॉर योर रेफरेंस। आई हैव अटैच्ड आर कैटलॉग फॉर योर रेफरेंस। I have attached our catalog for your reference. Full stop. Leave a line, write down next paragraph. You can also place your order online. You can also place your order online. You can also place your order online at our website, www.surbhifurnishings.com. You can also place your order online at our website www.surbhifurnishings.com. ठीक है, so you can also place your order online at this website, full stop. Continue करो. You can also contact our agents. You can also contact our agents. You can also contact our agents who will be happy to help you. Who will be happy to help you. Who will be happy to help you to select the right furniture. Who will be happy to help you to select the right furniture. Who will be happy to select the right furniture that would suit your, that would suit your restaurant's interior. That would suit your restaurant's interior. ठीक है, क्या लिखा है? You can also contact our agents who will be happy to help you to select the right furniture that would suit your restaurant's interior. Likha? Now leave a line, write down last line. For further information, don't hesitate to contact us. For further information, don't hesitate to contact us. For further information, don't hesitate to contact us. Now leave a line, write down. Leave a line, write down attachments. देखो यहां पर लिखा हुआ है ना attachments. Dot dot, बाजू में लिखो catalog.
अटैचमेंट्स या अटैचमेंट लिखो, डॉट डॉट कैटलॉग, उसके बाद लिखो, लीव अ लाइन, राइट डाउन रिगार्ड्स कॉमा, लीव अ लाइन, राइट डाउन रिगार्ड्स कॉमा, नेक्स्ट लाइन पे लिखो प्रदीप कुमार, नेक्स्ट लाइन पर लिखो प्रदीप कुमार, नेक्स्ट लाइन पर लिखो जनरल मैनेजर, ये तीनों अलग अलग लाइन पर आएंगे, गार्ड्स कॉमा प्रदीप कुमार एंड नेक्स्ट लाइन पर क्या आएगा लास्ट में, जनरल मैनेजर, ठीक है, डन लिखा है, तो दिस विल कम फॉर अगेन 5 मार्क्स. क्या होता है, नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है, पर आएगा मैं बोल रही हूँ, तो तुम्हारा अटेम्प्ट में आया था ना शायद